फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आज की वीडियो हमारी हैंड फ्री पर है। तो मेरे पास ये जो हैंड फ्री है ये वीवो की है। जब हमारी हैंड फ्री न्यू होती है तो उसका साउंड बहुत अच्छा होता है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उसका साउंड बहुत स्लो हो जाता है। बेस वगैरह का भी पता नहीं पड़ता और साउंड भी बहुत स्लो हो जाता है। तो हम किस तरह हैंड फ्री का साउंड दोबारा पहले जैसा कर सकते हैं जैसे न्यू हैंड फ्री का साउंड होता है। तो हम इसको ओपन कर लेंगे। पहले इसके अंदर जो स्पीकर होता है हैंड फ्री का, इसको बड़ी एहतियात से निकालना है हमें, बिल्कुल स्लो स्लो, जल्दबाजी नहीं करनी, क्योंकि इसकी जो कॉइल के तार होते हैं स्पीकर के बहुत बारीक होते हैं। अगर वो टूट जाए तो फिर जुड़ तो जाते हैं वापस, लेकिन बहुत बारीक होते हैं। तो इससे अच्छा बंदा एहतियात से ही निकाले इस वक्त। इसमें ग्लू लगा हुआ है, ये हटा लिया हमने। कोई नोकीली चीज़ ले लेंगे जैसे सुई वगैरह, उससे थोड़ा साइड में डालकर इसको ऊपर की तरफ पुश करेंगे तो ये बाहर आ जाएगा इजीली। तो ये हमारा हैंड फ्री का स्पीकर अलग हो गया और जो इसकी बॉडी है ये अलग हो गई। तो ये काफ़ी डस्ट वगैरह इस वजह से बंद हो जाते हैं, इसकी जो जाली है। तो हम इसको वॉश कर लेंगे किसी भी चीज़ से, सर्फ वगैरह, शैम्पू जो भी हो उससे इजीली धो सकते हैं। तो ये मैंने शैम्पू ले लिया है ब्रश में, और अब हम इसको अच्छी तरह साफ़ कर लेंगे, जो इसकी डस्ट वगैरह वो सारी रिमूव हो जाए। तो वॉश कर लेंगे। तो अब आप ये देख सकते हैं कितना क्लीन हो गया। इसकी ये जो जाली लगी हुई है ये भी देख लें, बिल्कुल क्लीन हो गई, और ये वाली भी बिल्कुल क्लीन हो गई। देखें, आपको हिलता हुआ नज़र आ रहा होगा ये, इसका मतलब हमारा स्पीकर ओके है। अब हम इसको दोबारा फिट कर देंगे। मैं इसकी आवाज़ सुनाने की कोशिश करता हूँ आपको, कितनी तेज़ आवाज़ हो गई और कितनी क्लीन आवाज़ हो गई इसकी। ये मैंने माइक पे लगाया, तो आपको आवाज़ आई होगी कि आवाज़ कितनी इसकी अच्छी हो गई। तो हम इस तरह इसको, बहुत सिंपल है, इसको साफ़ कर सकते हैं और आवाज़ दोबारा अच्छी कर सकते हैं इसकी। तो आज की वीडियो यहीं तक, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, और वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।